यामाहा R15 वर्जन 1 का एग्जॉस्ट नोट सुना था आप लोगों को। एकदम स्मूथ है साउंड इसका, देख सकते हो आप लोग। बहुत ही खतरनाक बेहतरीन है इसका एग्जॉस्ट नोट। चेक कर लो आप लोग। धुआं निकल रहा है भाई। 11,000 तक चला जा रहा है भाई। 11,000 तक जा रहा है ये, पूरी 11,000 तक। RPM FI इंजन है तो इसका आता है साउंड अलग ही, नेक्स्ट लेवल होता है इसका साउंड, खतरनाक।